तुम्हें कैसे दिए? 20 रुपए प्लेट है बाबूजी। है हमें पागल समझ रखा है तूने? नहीं बाबूजी। लूट मचा रखी है। एक 10 का पत्ता बना के दे। नहीं बाबूजी 20 रुपए के। और दे दे, चल दे दे, हो जाएगी। कोई खरीद भी नहीं है बाबूजी। ओ हो जाएगी, दे दे यार, चल। लूट मचा रखी है तुमने, बना ला। 10 रुपए बचाए आज तो, मजा आ गया। हाँ बाबूजी। चल जरा मेट्रो स्टेशन चलना है। बाबूजी 20 रुपए लगेंगे। अबे क्या कह रहे हैं? 20 रुपए बाबूजी। अबे 10 रुपए लगते हैं, चल। बाबूजी 20 रुपए लगेंगे। चल चल, बैठ गया मैं, चल। नहीं बाबूजी 20 रुपए लगते हैं। और यार चल, हो जाएगा 10 में, चल। नहीं बाबूजी, अच्छा 15 दे देना। अब मैं बैठ गया हूँ, चल ऐसे मत कर, चल। नहीं बाबूजी चल यार, चल बैठ। 15 देने पड़ेंगे आपको। चल बैठ, चल स्टार्ट कर, चल। अरे बाबूजी चल चल चल। चलो ठीक है। 10 और बचाए। टमाटर लो, प्याज लो, लहसुन लो। कैसे दिया टमाटर? 35 रुपए बाबूजी। बावड़ा हो रहा है क्या? 35 दिया है, 20 दूंगा, चल। बाबूजी सुबह सुबह ऐसे ना करो, बोनी का टाइम है, हमें भी बच्चे पालने हैं। और खा लेंगे तेरे बच्चे रोटी, हमें पता है बोनी का टाइम है। कर दे 1 किलो। 30 तो दो बाबूजी। अरे ले यार, ऐसे मत करो बाबूजी। मुझे छोटे मुझे बच्चे हैं। मुझे पता है तुम क्या। चल चल ठीक है, हो गया, चल। आज 15 रुपए बचाए। हेलो, तू पहुंच गया? बस 1 मिनट चाय पी के आ रहा हूँ बस यार। यार भैया को फोन तो नहीं देखा आपने यहाँ पर? यार भैया को फोन देखा है, बता दो यार। लुट गया यार, बिल्कुल लुट गया। नमस्ते अंकल जी, क्या होगा? नमस्ते। तो यार मैंने फोन रखा था यहाँ पे, पता नहीं मेरा फोन कहाँ चला गया। परसों मैंने 20,000 का नया फोन लिया है। अंकल एक बात बोलूं? हाँ बोल, क्या बात है? अंकल मैं आपके पड़ोस में ही रहता हूँ। मैं रोज आपको देखता था, आप गरीबों से 5-5, 10-10 रुपए कम कराते थे और बहुत खुश होते थे। अंकल जी गरीबों की मेहनत का पैसा मार के ना पछता नहीं है, 100 तरीकों से निकल जाता है। 10 रुपए बचाए आज तो। 10 और बचाए, आज 15 रुपए बचाए। गरीबों की मेहनत का पैसा मार के पछता नहीं है। मैं लोगों से, गरीबों से 5-5 रुपए, 10-10 रुपए कम कराता रहा, बड़ा खुश होता था। मैंने परसों 20,000 का नया फोन लिया था, मेरा फोन चला गया।